لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ذكره لشرف الذاكرين وشكره فوز للشاكرين وطاعته نجاة للمطيعين السلام والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين ورب المغربين ولي الدارين امام القبلتين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد اما بعد فقد قال الرسول صلى الله عليه واله وسلم انا مدینہ العلم و علم بابہا صلوات پڑھ دیں پر محمد و آل محمد پر لائق صد احترام علماء اکرام اور حاضرین فرش مسرت لائق مبارک باد ہیں انجمن غنچہ عباسیہ کے وہ اراکین جس نے محنتوں کے بعد آج یہ ثمر دیا ہے کہ ہم اور آپ اس خوشگوار ماحول میں بیٹھ کے اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کر رہے ہیں. آج کی اس محفل کو جس نام نامی جس ذات نامی سے منسوب کیا گیا ہے وہ ہے حضرت باب الحوائج حضرت ابو الفضل العباس. میں نے جس حدیث رسول کو عنوان قرار دیا ہے مرسل اعظم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں شہر علم ہوں علی اس کا دروازہ. میں اس حدیث پہ گفتگو کرنے کے لیے نہیں رکوں گا, میں صرف ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ شہر کا اندازہ اس کی دیواروں سے نہیں ہوتا ہے, اس کے دروازے کی بلندی سے ہوتا ہے. جتنا بڑا شہر ہوگا دروازہ بھی اسی کیفیت کا ہوگا. مثلاً اب ہم یہاں کربلا میں بیٹھے ہیں, ہر آدمی کربلا کے اندر آ کے نہیں دیکھے گا کہ کربلا میں کیا ہے, مگر اس کا دروازہ اس کی رونق کی علامت ہے. ہر انسان دروازہ دیکھ کے کہے گا کہ جب دروازہ ایسا ہے تو اندر بھی کچھ نہ کچھ ہوگا. نبی نے فرمایا کہ جس شہر علم کو میں اپنے سے منسوب کر رہا ہوں اس کا دروازہ علی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دروازہ مہم ہے. اب شہر علم کا دروازہ تو علی ہیں, اگر آپ جناب ابو الفضل عباس کے القاب کی دنیا میں جائیں گے تو جناب عباس کا ایک لقب ہے باب الحسین. باب الحسین اللہ اکبر, یعنی حسین کا دروازہ. کمال ہے, باپ کو دیکھو تو شہر علم کا دروازہ, بیٹے کو دیکھو تو باب حسین. اس کا مطلب یہ ہے کہ جسے علم کے شہر تک جانا ہے اسے علی کے ذریعے جانا ہوگا, جسے حسین تک جانا ہے اسے عباس کے ذریعے جانا ہوگا. بہت اطمینان سے, کوئی جلدی نہیں ہے اس لیے کہ ماحول بھی نہیں ہے. مولانا جو ہیں مکمل خطاب کر چکے ہیں, دو چار باتیں مجھے آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے. اگر ہم جناب ابو الفضل عباس کی زندگی پر غور کریں اپنی مجالس کے ذریعے, جو ہماری مجالس میں جناب ابو الفضل عباس کا تعارف ہوتا ہے وہ صرف جناب عباس کی زندگی کے ایک ہی پہلو پر گفتگو ہوتی ہے, وہ ہے شجاعت. شجاعت, شجاعت, بہادر, وفادار, یہی تو کہا جاتا ہے. مگر نہیں, جناب عباس جتنے بڑے بہادر تھے اتنے ہی بڑے عالم تھے, اتنے ہی بڑے شجاع تھے. حضرت آیت اللہ شیرازی نے اس واقعے کو بیان کیا ہے کہ اپنے زمانے کے اپنے عہد کے ایک عالم کو بہت بڑا مسئلہ پیش آیا. جب وہ مسئلہ پیش آیا تو وہ گئے ہیں کربلا. جب کربلا پہنچے تو اتفاق یہ تھا کہ امام حسین کا دروازہ بند ہو چکا تھا حرم کا, برسوں پہلے جناب عباس کا دروازہ کھلا ہوا تھا. تو وہ جناب عباس کے یہاں نہیں گئے, وہ وہیں بیٹھ گئے اس انتظار میں کہ امام حسین کا دروازہ کھلے گا. توجہ سے سنیے گا, اگر امام حسین کا دروازہ کھلے گا تو میں جا کے اپنی عرضی لگاؤں گا, اپنا سوال امام کی بارگاہ میں رکھوں گا, جو جواب آئے گا وہ لے کے چلا جاؤں گا. آپ تعجب کریں گے, دروازہ غازی کا کھلا تھا مگر وہ نہیں گئے, اس لیے کہ ذہن میں صرف شجاعت عباس تھی. جب صبح ہوئی
और उन्होंने वो अर्जी वो सवाल बारगाहे इमाम में लगाया तो आप यकीन जाने जवाब नहीं आया, जवाब नहीं आया। परेशान रहे कि मैं हमेशा जवाब सवाल लगाता था तो जवाब आ जाता था मगर जवाब नहीं आया। मारफत देखिए किस मंजिल पे, जवाब नहीं आया, परेशान हो गया, बैठे रहे यहाँ तक कि सो गए। जब सोए तो देखा कि खाम में इमाम हुसैन तशरीफ लाएं। मौला क्या मुझसे कोई खता हो गई? हमेशा आता था, सवाल लगा देता था, आप सवाल का जवाब दे देते थे। आज मैं आया हूँ, मैंने सवाल आपकी खिदमत में रखा, जवाब नहीं आया। कहने लगे जब करबला आया था तो मेरा ही तो दरवाजा बंद हुआ था, अब्बास का तो खुला हुआ था। नहीं पहुंचे आप, मैं जहां ले जाना चाहता हूं, मेरा ही तो दरवाजा बंद हुआ था, अब्बास का तो दरवाजा खुला हुआ था। तो उनके जहन में यही तसव्वुर था जो हमारे जहन में, कि अब्बास का ताल्लुक शुजात से है, बहादुरी से है। इमाम ने कहा तू नहीं जानता, मेरे लश्कर के अलमदार है अब्बास, जिसके हाथ में मैंने अपने लश्कर का अलम दिया है उसे अब्बास कहते हैं। याद रखिएगा, जिसके हाथ में अलम होता है वो पूरे लश्कर में सबसे अफजल होता है। अल्लाह अकबर, वो पूरे लश्कर में सबसे अफजल होता है। मौला कहना क्या चाहते हैं कि याद रख, जिसके सिपाही में हबीब जैसा फकीह हो उस लश्कर का अलमदार अब्बास है। जिस लश्कर में हबीब इब्ने मज़ाहिर हो, जिसे इमाम सनद दे रहे हैं रजुलुल फकीह, ऐ मर्द फकीह हबीब इब्ने मज़ाहिर। अब ये बताइए कि ऐसा हो सकता है कि फकीह के हाथ होते हुए किसी गैर फकीह के हाथ में अलम दे दिया जाए? नहीं, जिसके हाथ में अलम दिया जाएगा इसका मतलब यह है कि वो मसनद इल्म पर भी सबसे वजनी है, सबसे संगीन है। खुदा की कसम जनाब अब्बास के लिए तो बस एक ही फजीलत का अगर दायरा और गोशा सोचा जाए तो काफी है। वो क्या है? वो यही है कि घर में दो चांद हैं फिर भी है सितारे की तलब। ये तो हैदर ही बता सकते हैं क्या है अब्बास। इस कैफियत को महसूस कीजिए, इस कैफियत को महसूस कीजिए। मैं बहुत जल्दी में नहीं हूँ, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूंगा, इसलिए कि जो असल खतीब है उनको तो आना है। जैसे जैसे आप सुनेंगे जितनी तवज्जो आपकी बढ़ेगी इतनी यहाँ से बढ़ेगी, इसलिए कि हीरे जला के आलू कोई नहीं उबालता। मुझे एहसास दिलाइएगा अगले जुमले पे कि मैं शीशे के सामने नहीं शियों के सामने पढ़ रहा हूँ, इसलिए कि शीशा नहीं बोलता शिया बोलता है। सलावात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। भाई जनाब अब्बास किस किस मंजिल पे ये था कि कम थे? नहीं, तकवे के एतबार से देखें मंजिल कमाल पे थे, इल्म के एतबार से देखें, बुर्दबारी के एतबार से देखें, संजीदगी के एतबार से देखें, सब्र के एतबार से देखें, शुजात के एतबार से देखें, हिल्म के एतबार से देखें, जिस एतबार से देखेंगे। अब ये आया कहाँ से? ये सारी फजीलतें आई कहाँ से? कहाँ से आई ये फजीलतें? इसको महसूस कीजिए, इसको महसूस ऐसे कीजिए कि जब हमारे घर में बच्चा पैदा होता है ना तो जो डॉक्टर्स होते हैं वो कहते हैं कि सुनिए बच्चे के हाथों को चूमिएगा, मुँह को ना चूमिएगा। क्यों ना चूमिएगा मुंह को? कहा नहीं, बच्चा है, नाजुक है, इसके अंदर जो है वो कबूल करने की ताकत तेज है। का क्या मतलब? का अगर आपने इसके मुंह से मुंह लगा दिया तो जो जरासीम आपके हैं वो इस बच्चे के पास चले जाएंगे। हो सकता है जो बीमारी आपके अंदर हो नहीं पहुंचे, अगर बाराबंकी पहुंच जाता तो तकरीर शायद एक मंजिल आगे बढ़ जाती। भाई बच्चे को हाथ चूमिए, आप पाँव चूमिए, छोटा सा बच्चा अभी पैदा हुआ, इसलिए कि सबसे नाजुक है मुंह। अगर आपने बच्चे के मुंह पे मुंह रख दिया तो वो जो जरासीम आपके हैं वो उन्हें अक्स कर लेगा, कबूल कर लेगा। हो सकता है कि जो बीमारी आपके अंदर हो बच्चे के अंदर भी हो, इसलिए कि जो जरासीम आपके अंदर हैं वही बच्चे के अंदर पैदा हो जाएंगे, जो कीटाणु आपके हैं वही वहाँ। इसका मतलब ये कि आज की मेडिकल साइंस भी ये कहती है कि अगर बच्चे के मुँह पर मुँह लगाया जाए तो जरासीम मुंतकिल होते हैं। नहीं पहुँचे, अगर मुँह से मुँह लगा दिया जाए तो जरासीम मुंतकिल हो जाते हैं, और अगर कहीं जबान चुसा दी जाए? नहीं पहुंचे, अगर कहीं जबान चुसा दी जाए फिर कैफियत क्या होगी? उलमा बैठे भाई, जहां जरासीम होते हैं वहां जरासीम मुंतकिल होते हैं, मगर जिसने अपनी जबान चुसाई अगर उसके पास तकवा था तो तकवा चला गया, इल्म था तो इल्म चला गया, हिल्म था तो हिल्म चला गया, बुर्दबारी थी तो बुर्दबारी चली गई, शुजात थी। जैसा वो था जिसने जबान चुसाई थी, जैसा वो था जिसने जबान चुसाई थी,
वैसा ही वो हो जाएगा जिसने जबान चूसी थी। इसलिए क्या जरासीम मुंतकिल होते हैं, कैफियतें मुंतकिल होती हैं। कमाल है। एक जुमला और अर्ज करना चाहता हूं। एक मैं देखिए दुनिया में जो कुछ आप देख रहे हैं, जो कुछ भी आप देख रहे हैं, जो भी आपकी निगाहों के इशार में, ये सब क्या है जानते हैं? ये चांद, ये सूरज, ये सितारे, ये कहकशा, ये आसिफ भाई, ये हम, ये उलमा, ये दरख्त, ये जो कुछ आप देख रहे हैं ये क्या है? ये अल्लाह की आयत है। एक सलावात पढ़ें ब्रो मोहम्मद वाले मोहम्मद को। देखिए इनके लिए रोकना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पुलिस में है ये। एक सलावात पढ़ें ब्रो मोहम्मद वाले मोहम्मद, वो भी दिल्ली पुलिस में है भाई। एक सलावात पढ़ें ब्रो मोहम्मद वाले। देखिए भाई मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, हर आदमी को पैसे की ज़रूरत है ना, पैसे की ज़रूरत है। क्यों पैसे की ज़रूरत है? इसलिए कि पैसा होगा तो जेब गर्म होगी, ज़िंदगी में कुछ खरीद सकते हैं, कुछ बेच सकते हैं, ठीक है ना। आज जो है आज के दौर में तरक्कियात यहाँ तक चली गई कि वो पेपर वाला पैसा, वो लोहे वाला ग्लिट वाला पैसा ख़त्म हो गया। अब वो पैसा है कि है मगर वो नज़र नहीं आ रहा, वो हाथ में नहीं है। उससे लेन भी हो रहा है, देन भी हो रहा है, सब हो रहा है मगर वो हाथ में नहीं आ रहा। जब ज़हूर इमाम होगा तब भी यही करेंसी चलेगी, होगी मगर नज़र नहीं आएगी। मासूम से पूछा गया कि वो करेंसी कौन सी है कि जो ज़हूर इमाम के बाद चलेगी? फरमाया वो है सलावात। तो सलावात को आहिस्ता से ना पढ़ा करें, ये सोच के पढ़ा करें कि खजाने में इजाफा हो रहा है। सलावात पढ़ें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आखिरी बात, और मैं अपनी जगह ले रहा हूँ, बहुत मोहब्बतों से आप सुन रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी मैं अपनी बात रख के आपकी खिदमत में। तो इमाम ने अगर ज़बान चुसाई है, अगर मासूम ने ज़बान चुसाई है, तो जो कमालात इमाम के अंदर हैं वो कमालात जनाबे, और ऐसे बहुत सारे वाकयात आपको मिल जाएंगे कि इमाम ने अगर किसी को अपनी ज़बान पे पत्थर भी मसरक करके दे दिया तो वो 70 ज़बानों का आलिम बन गया। उस पत्थर का कमाल नहीं था, उस ज़बान का कमाल था। अब ये जो महफिल है इसे चंद हिस्सों में तकसीम किया गया। एक हिस्सा वो है जिसमें शोरा आपको सुनाएंगे और आप सुनेंगे, एक वो है जिसमें हम और मेराज भाई आपको सुना रहे थे, एक हिस्सा इसमें वो है कि वो अफराद जो कौम में नुमाया काम करते हैं उन्हें अवार्ड दिया जाएगा, उन बच्चों को कि जिन्होंने हुसूल इल्म में वो कमालात और वो डिग्रियां हासिल की हैं कि जो वाकई कौम के लिए इफ्तिखार है। याद रखिएगा दुनिया की सबसे बड़ी दौलत का नाम है इल्म। ये मजलिस नहीं है कि इसमें जोर दे के पढ़ा जाएगा, अगर बात आप तक पहुंच रही है तो मुझे एहसास दिलाइएगा। दुनिया की सबसे बड़ी दौलत का नाम है इल्म, दुनिया की सबसे बड़ी गुर्बत का नाम है जिहालत। इल्म से बड़ी कोई दौलत नहीं, जिहालत से बड़ी कोई गुर्बत नहीं। यही वजह है कि आलिम कभी गरीब नहीं हो सकता और जाहिल कभी अमीर नहीं हो सकता। आलिम कभी गरीब नहीं हो सकता और जाहिल कभी अमीर नहीं हो सकता। ये जुमला मैंने आपको अपनी तरफ से नहीं सुना दिया कि मैंने बिल्कुल तेहरान तुरान के सुना के आपको, नहीं नहीं, ये मासूम का जुमला है। मासूम मिंबर पर बैठे हुए एक साथ सामने से खड़े हुए, अली मेरा एक सवाल है। का क्या का? मेरा सवाल ये बताइए इल्म अफजल है या माल? जनाब अमीर ने मुस्कुरा के कहा इल्म। उसने कहा मौला दलील दीजिए कि इल्म अफजल है। खुदा की कसम क्या दलील दी है अली ने? इमाम हो तो ऐसा, रहबर हो तो ऐसा, लीडर हो तो ऐसा, कायद हो तो ऐसा, रहनुमा हो तो ऐसा, पेशवा हो तो ऐसा, हादी हो तो ऐसा, मौला हो तो ऐसा। कहने लगे सुनो इल्म अफजल है इल्म माल से। का क्यों? अजीब जवाब दिया। फरमाया इसलिए क्योंकि माल खर्च करने से कम होता चला जाता है, इल्म खर्च करने से बढ़ता चला जाता है। नहीं गौर किया, ये उसूल है, इल्म बढ़ता है माल कम होता है। वो बैठ गया। दूसरे साहब ने फिर कहा अली मेरा भी एक सवाल। अली ने कहा तुम भी पूछो। खड़ा हुआ मौला ने कहा तुम्हारा सवाल क्या है? कहा मौला मेरा भी सवाल ये कि इल्म अफजल है या माल? तो जिसने पहले पूछा था उसने अब्बा का दामन पकड़ा, हिलाया। उसने कहा क्या बात है? उसने कहा तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, जो मैंने पूछा वही तुम पूछ रहे हो। कहा तो क्या हुआ? कहा भाई जब सवाल वही है तो अली जवाब भी वही देंगे ना जो तुझे मुझे दिया है, वही तुझे देंगे, तो तू लोगों का वक्त क्यों जाया कर रहा है? वो बैठने लगा। मौला ने कहा बैठ क्यों रहा है? कहा मौला ये कह रहा है कि आप मुझे भी वही जवाब देंगे जो इसे दिया है। इमाम ने कहा बैठ मत, इसलिए कि इसे इसकी अक्ल के मुताबिक दिया है, तुझे तेरे दिमाग के मुताबिक दूंगा। बैठ गए। कहा क्या जवाब है? फरमाया अजीब व गरीब। कहा तेरा सवाल क्या था? कहा मौला मेरा सवाल ये इल्म अफजल है अमाल। अली ने कहा इल्म। उसने कहा दलील क्या है? अब जो अली ने दलील दी वो कयामत थी। कहने लगे सुनो दलील ये है कि माल चोरी किया जा सकता है, इल्म चोरी नहीं किया जा सकता। अली ने यह जुमला 1400 बरस पहले कहा था। आपने दुनिया देखी है, गूगल का जमाना है,
सर्च कीजिए, आज तक दुनिया में कोई FIR इस बात पे हुई कि मेरा इल्म चोरी कर लिया गया? भाई दुनिया में आज तक कोई FIR ऐसी हुई है कि जो जिसमें इल्म चोरी हुआ हो? नहीं। आप जाइए ईरान के बहुत बड़े खतीब थे आगा काफी, उन्होंने एक जुमला एक वाकया नकल किया। वो कह रहे हैं कि मैं तकरीर करके, बड़े खतीब थे, तकरीर करके रात के सन्नाटे में अपने शहर में दाखिल हुआ। तेहरान की गलियों से गुजरा, मैंने देखा कि सारे बाजार बंद हैं, सारी दुकानें बंद हैं, कोई शहर में नहीं है मगर एक दुकान खुली हुई है। उसका ठिया जुगत हुआ है, उसने बंद भी नहीं किया, उसने समेटा भी नहीं। वो किसका था? वो शहर में एक दुकान थी किताबों की, सब अपनी दुकानें बंद करके चले गए, किताब वाले ने दुकान बंद नहीं की। वो पूरी रात इसके पहरे पे बैठे रहे कि कहीं को किताब उठा के ले ना जाए, नहीं पहुंचे हैं, कहीं कोई किताब उठा के ले ना जाए। जब वो सुबह आया उसने कहा आप बैठे? कहा मैं तो पूरी रात हो गई। कहा क्यों बैठे? कहा इसलिए कि कहीं कोई चोरी ना कर ले। अब जो उसने जवाब दिया दुकानदार ने वो अजीब था। उसने कहा अगर कौम उस चीज को चोरी करती है जिसकी कदर जानती है, सोना जब चोरी किया जाता ना, जब उसकी कदर जानता, अभी तो कौम को इल्म की कदर ही का अंदाजा नहीं हुआ। अल्लाह अकबर। इमाम ने क्या कहा? कभी चोरी नहीं हो सकता, माल चोरी हो सकता है, इल्म चोरी नहीं हो सकता। बैठ गया। फिर तीसरे साहब खड़े हुए, बताइए इल्म अफजल है कि माल? का इल्म। दलील क्या है? इमाम ने फिर दलील दी। दलील अजीबोगरीब थी, अजीबोगरीब थी। पहले को क्या कहा? पहले को कहा माल खर्च करने से कम होता है, इल्म खर्च करने से बढ़ता है। दूसरे को क्या कहा? माल चोरी किया जा सकता है, इल्म चोरी नहीं किया जा सकता। याद रखिएगा, दुनिया में दो ही किस्म के अफराद मिलेंगे, या वो जिन्होंने माल कमाया है या वो जिन्होंने इल्म हासिल किया है। मगर तारीख ने दोनों के नामों को जिंदा रखा, माल वालों को भी, इल्म वालों को भी। और तारीख गवाह है कि जहां खाली माल पहुंचा वहां कोई फिरौन बना, कोई नमरूद बना, कोई शद्दाद बना। जहां इल्म पहुंचा कोई सलमान बना, कोई अबूजर बना, कोई मिकदाद बना। तो ये प्रोग्राम जो अवार्ड देने का है, ये इसलिए नहीं है कि वो अवार्ड उन्हें दिया जा रहा है और वो ले जाके घर में रखेंगे, नहीं। वो अवार्ड इसलिए दिया जाता है उलमा के हाथ से, शहर के जिम्मेदार अफराद के हाथों से, कौम के जिम्मेदार, ताकि जो दूसरा बच्चा नीचे बैठ के सोच देख रहा है वो सोच ले कि आज इसे मिला है, अगले बरस हमें भी मिलना चाहिए। अजीज़ान गिरामी, याद रखिएगा, कौमें वही तरक्की करती हैं जो अपने बुज़ुर्गों की मीरास को आगे बढ़ाएँ। ये शिया कौम की मीरास इल्म था, इल्म है और इल्म रहेगा। हमने ऐसी बस्तियां देखी हैं जिन बस्तियों में आप जाएंगे तो लोग कहते थे जी हमारे यहाँ तो कलेक्टर साहब सलाम करने आते थे, हमारे यहाँ तो फला साहब सलाम करने आते थे। तो शजरा तो आपका बदला नहीं, फिर सलाम क्यों बंद हो गया? तो पता चला कि वो शजरे को सलाम नहीं था, वो सलाहियतों को सलाम था। सलाहियत जूं जूं बढ़ती रहती है वैसे वैसे सर झुकना शुरू हो जाते हैं। हमारी सलाहियतें ख़त्म हो गई हैं और हम उम्मीदों में यही हैं कि आज फिर समाज हमारे दरवाजे पे आके झुकेगा। नहीं, अगर आप समाज को झुकाना चाहते हैं तो आपके आबा व अजदाद की जो मीरास है, इल्म, तकवा, अखलाक, परहेजगारी, उसे आगे बढ़ाएं और उसी के ज़रिए इज़्ज़त पाएं। इसलिए कि आपके आबा व अजदाद ने भी उसके ज़रिए इज़्ज़त पाई थी, हमें और आपको भी उसके ज़रिए इज़्ज़त पाना है। बस इसी शेर को पढ़ के मैं अपनी जगह लेता हूँ। न शिकवा न शिकायत न गिला करता हूँ, सब सलामत रहें रब से दुआ करता हूँ। फ़कत वसलाम।